आज मेरी गर्लफ्रेंड ने तरबूज दिया, अब तुम दोनों को खिलाऊंगा। अबे साले हमको तू उल्लू बनाएगा। चल आज तू। हाय बाबू, क्या कर रही हो? कितना अच्छा धूप निकला। अबे मंगरू खेत में क्या कर रहा है? आ बैठ। अबे चल मंगरू, घर आ गया, चल उतर। अबे तूने हमको गिरा दिया। चल रूम के अंदर, तब तुझे बताता हूँ।